फिनोल की अम्लता को प्रभावित करने वाले कारक। देखो अपन लोगों ने है ना फिनोल की अनुनादी संरचना पढ़ी थी, एक बार उसके ऊपर थोड़ा सा रिवाइज करते हैं, ठीक है ना। कि अपने पास यहाँ पर OH होता है, ठीक है। तो आप लोग चेक करना प्लीज, इसके ऊपर आगे जो आएगा वो कौन सा वाला आता है, नेगेटिव नेगेटिव, यहाँ पर नेगेटिव। ओके, यानी कि तो ऑर्थो के ऊपर फर्क पड़ रहा था, एक अपने पास जो पैरा कंडीशंस के ऊपर फर्क पड़ रहा था। यहाँ पर जो अपने पास आगे था अपने पास कौन सा वाला था, नेगेटिव चार्ज। ओके, तो फिनोल की अम्लता को प्रभावित करने वाले अपने पास दो कारक हैं। दो कारक कौन कौन से, ध्यान से समझिए प्लीज, है ना। अपने पास पहला तो है इलेक्ट्रॉन दाता समूह, इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप होता है, ठीक है। और ये जो इफेक्ट शो करता है, ये शो करता है प्लस आई इफेक्ट, ठीक है। प्लस आई इफेक्ट का मतलब होता है धनात्मक प्रेरणी प्रभाव, इसको अपन लोग इंग्लिश में कहते हैं इंडक्टिव इफेक्ट, इसलिए अपन लोग इसको आई से रिप्रेजेंट करते हैं। और जो दूसरा इफेक्ट होता है अपने पास वो होता है इलेक्ट्रॉन ग्राही समूह, ठीक है। दूसरा अपने पास कौन से वाले होते हैं, इलेक्ट्रॉन ग्राही समूह। ये कौन सा वाला इफेक्ट शो करते हैं, माइनस आई इफेक्ट, मतलब वो इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे अपनी तरफ करेंगे ग्रहण, ठीक है। और सिंपल सी बात है, जो इलेक्ट्रॉन का दान करते हैं उसके ऊपर आवेश कौन सा वाला आता है, धनात्मक, और जो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करते हैं उसके ऊपर आवेश कौन सा वाला आता है, नेगेटिव चार्ज, मतलब ऋणात्मक। ओके, तो आप लोग प्लीज अभी आप फोकस करना है कि अपने पास क्या कंडीशन फॉलो करने वाली है, ठीक है। मैं पहले बात कर रहा हूं इलेक्ट्रॉन दाता समूह के बारे में, जो कौन सा वाला इफेक्ट शो करते हैं, प्लस आई इफेक्ट। तो हमें पहले तो ये पता होना चाहिए कि कौन कौन से जो यौगिक होते हैं वो प्लस आई इफेक्ट शो करते हैं। आप लोग प्लीज फोकस करना, जितने भी एल्किल समूह होते हैं वो सारे के सारे क्या करते हैं, प्लस आई इफेक्ट शो करते हैं। यानी कि अपने पास कहीं पर भी आप लोगों को आर समूह दिख जाए, यानी कि जैसे कि कोई मैथिल समूह आ गया, अपने पास कोई एथिल समूह आ गया, राइट, ओके, कोई अपने पास मेथोक्सी समूह आ गया, कोई अपने पास एथोक्सी समूह आ गया, तो ये सारे के सारे कौन सा वाला इफेक्ट शो करेंगे, प्लस आई इफेक्ट, यानी वो क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन का दान करेंगे, ठीक है। और अपने पास जो दूसरी कंडीशंस है ना अपने पास वो कौन सी वाली है, माइनस आई इफेक्ट वाली, ठीक है। तो आप लोग भी फोकस करना, जितने भी हैलोजन होते हैं ना वो सारे के सारे क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन ग्राही समूह होते हैं, वो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचते हैं, ठीक है ना। और अपने पास आगे क्या कहलाता है, अपने पास ये इफेक्ट अपने पास क्या कहलाता है, माइनस आई इफेक्ट। फोकस करना, अपने पास इलेक्ट्रॉन दाता समूह प्लस आई इफेक्ट, प्लस आई इफेक्ट का मतलब होता है क्या है, ठीक है। प्लस आई इफेक्ट मतलब अपने पास क्या होता है, धनात्मक प्रेरणिक प्रभाव, ठीक है। हाँ, अपन लोग यहाँ पर देखो एक सिंपल इंटर देना आप लोगों को, ठीक है ना। आप लोग आई का मतलब क्या होता है, इंडक्टिव, मतलब प्रेरणी, आप लोग प्रेरणी को समझोगे प्रेरणा, ठीक है। एक तो होता है प्रेरणा देना, एक अपने पास क्या होता है प्रेरणा लेना। जो प्रेरणा देगा, ठीक है, वो तो क्या कहलाएगा, धनात्मक, और जो प्रेरणा को लेगा वो अपने पास क्या कहलाएगा, ऋणात्मक, राइट। और यहाँ पर प्रेरणा का मतलब भी क्या होता है, इलेक्ट्रॉन, राइट। यानी कि जो इलेक्ट्रॉन को देंगे, ठीक है ना, जो अपने में से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालते हैं, ठीक है, तो उस कंडीशन में वो कौन सा वाला प्रभाव शो करेंगे, धनात्मक प्रेरणिक प्रभाव। और ये सारे के सारे कौन सा वाला इफेक्ट शो करते हैं, धनात्मक प्रेरणिक प्रभाव। और अपने पास यदि वो प्रेरणा को लेता है, मतलब वो इलेक्ट्रॉन को लेगा, और जो इलेक्ट्रॉन को लेगा अपने पास वो कौन सा वाला इफेक्ट शो करेगा, माइनस आई इफेक्ट, ठीक है। अपने पास जितने भी हैलोजन जैसे कि फ्लोरीन हो सकता है, क्लोरीन हो सकता है, ब्रोमीन हो सकता है, अपने पास आयोडीन हो सकता है, इसके अलावा अपने पास जिसके ऊपर भी नेगेटिव चार्ज आता है, यानी कि साइनाइड हो गया, अपने पास आइसोसाइनाइड हो गया, अपने पास नाइट्रेट वाला समूह हो गया, ठीक है। अपने पास इसी प्रकार से बहुत सारे समूह जिनके ऊपर भी नेगेटिव वाला चार्ज आता है, आप लोग हमेशा क्या कौन सा वाला इफेक्ट शो करते हैं, माइनस आई इफेक्ट शो करते हैं, ठीक है। अब अपन लोग सिंपल वे में पढ़ते हैं कि अपने पास दो इफेक्ट है, एक तो अम्लता को घटाएगा और दूसरा क्या करेगा, अम्लता को बढ़ाएगा। मैं सिंपल सा एग्जांपल लेता हूं, प्लीज फोकस करो। अपने पास ये तो हो गया फिनोल, राइट, ओके, और ये मैंने एक्स्ट्रा में क्या लगा दिया, CH3, ठीक है। चेक करना प्लीज अच्छे से, CH3 आ गया मतलब वो कौन सा वाला इफेक्ट शो करेगा, प्लस आई इफेक्ट, राइट। और वो प्लस आई इफेक्ट शो करेगा मतलब वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को देगा। अब फोकस करना क्या होता है, इसने इलेक्ट्रॉन दिए, इलेक्ट्रॉन यहां से इस कार्बन के पास है, इससे इसके पास में है, इससे वो कहां चले गए, ऊपर ऑक्सीजन के पास। ऑक्सीजन के पास पहले आवेश कौन सा वाला था, पॉजिटिव, अब आवेश कौन सा वाला आ चुका है, नेगेटिव। मतलब यहां से हाइड्रोजन परमाणु का निकलना क्या हो चुका है, मुश्किल हो चुका है, ठीक है, राइट, ठीक है। तो अपने पास जैसे जैसे इसको इलेक्ट्रॉन को देगा, इसका नेगेटिव चार्ज बढ़ता जाएगा, और यदि इसका नेगेटिव चार्ज बढ़ता जाएगा तो यहाँ हाइड्रोजन का निकलना मुश्किल हो जाएगा, और यदि हाइड्रोजन का निकलना मुश्किल हो जाएगा मतलब उसकी अम्लता का मान अपने पास क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो आप लोग क्या करना प्लीज, इन दोनों के अंदर से कौन अधिक अम्लीय होना चाहिए, क्योंकि प्लस आई इफेक्ट होने के कारण इसकी अम्लता के मान में क्या होती है, कमी होती है, ठीक है ना। तो अपने पास फिनोल की अम्लता के जो मान में क्या हो जाएगी, अपने पास वृद्धि हो जाएगी। इसी प्रकार से आप लोग चेक करते रहना प्लीज, यदि अपने पास प्लस आई इफेक्ट के मान में और वृद्धि हो जाए, यहाँ पर जो CH3 समूह है अपने पास ऑर्थो कंडीशंस के ऊपर भी आ जाए,
और अपने पास वो क्या हो जाए, पैरा कंडीशन के ऊपर भी आ जाए, तो वो प्लस आई इफेक्ट कितनी बार आ गया अपने पास, 2 बार आ गया। सिंपल वे में याद कैसे करना है, प्लस आई इफेक्ट हमेशा अम्लता के मान में क्या करता है, कमी करता है, और प्लस आई इफेक्ट का मान जैसे जैसे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे अम्लता के मान में क्या आती जाएगी, कमी आती जाएगी, राइट। ओके, ये अपने पास तीनों कंडीशन के ऊपर यदि प्लस आई इफेक्ट वाला आ जाए तो उसकी अम्लता का मान क्या होगा, सबसे कम होगा, ठीक है। इसके जस्ट उल्टा मैं टॉपिक को थोड़ा स्पीड से खत्म करूंगा, प्लीज फोकस करना अच्छा, ठीक है। माइनस आई इफेक्ट वाले क्या करेंगे, यस राइट, यदि वो कमी कर तो ऑब्वियस अपने पास ये क्या करेंगे, वृद्धि करेंगे, ठीक है। कैसे करेंगे वृद्धि को, प्लीज फोकस करना। अपने पास जैसे कि यहां पर मैंने क्या बना दिया, फिनॉल, राइट, और मैंने यहां पर अपने हिसाब से कोई भी एक समूह ऐड कर दिया, जैसे मैंने ऑर्थो कंडीशन के ऊपर क्या लगा दिया, एनो, इसका क्या होगा नाम, ऑर्थो नाइट्रोफिनॉल, ठीक है। तो ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचता है, मतलब ये आगे कौन सा वाला शो करेगा, माइनस आई प्रभाव, ठीक है। तो यदि ये यहां से माइनस आई प्रभाव शो करेगा, मतलब यहां से इलेक्ट्रॉन की कमी आ रही है, यहां से इलेक्ट्रॉन की कमी आ रही है, मतलब यहां से ऑलरेडी पहले पॉजिटिव था, यहां से इलेक्ट्रॉन और जा रहे हैं, मतलब हाइड्रोजन परमाणु का निकलना क्या हो चुका है, आसान, और यदि आसान होगा तो अपने पास क्या अम्लता के मान में क्या हो जाएगी, वृद्धि हो जाएगी, ठीक है। प्लीज आप लोग अच्छे से फोकस करना। अपने पास यदि एनोड को 2 बार आ जाए, ऑर्थो के ऊपर भी आ जाए, और कहां पर आ जाए, पैरा के ऊपर भी आ जाए, और इसी प्रकार से अपने पास तीनों कंडीशंस के ऊपर आ जाए, तो प्लीज फोकस करना क्या होगा, ठीक है। एनोड 2 और यदि यहां पर भी अपने पास होना है, ठीक है। तो चेक करना प्लीज, हाँ इसका नाम आप लोग वो ध्यान रखना, ऑर्थो पैरा, वापस ऑर्थो कंडीशन, ठीक है ना। यदि तीनों कंडीशन के ऊपर आकर के NO2 वाला एटम जुड़ जाए तो उसका स्पेशल नेम अपने पास क्या होता है, पितृक अम्ल। ये मैंने पिछले वाली वीडियो के अंदर पूरा डिस्कशन कराया था, जब आप लोगों ने क्लासिफिकेशन पढ़ा था, ठीक है। अब आप लोगों को इजी वे में क्या करना है, प्लीज फोकस करना। जो जो प्लस आई इफेक्ट शो करते हैं वो अम्लता के जो मान के अंदर क्या करते हैं, कमी करते हैं, और जो जो माइनस आई इफेक्ट शो करते हैं वो अम्लता के जो मान उसके अंदर क्या करते हैं, जो वृद्धि है वो करते हैं। ओके, तो अपन लोगों ने यहाँ पर आज का जो टॉपिक पढ़ा था पूरा का पूरा, वो फिनॉल की अम्लता के जो गुण होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक, वो पूरा का पूरा पढ़ा था, ठीक है। अपन लोग जो नेक्स्ट वीडियो में के अंदर पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे कि फिनॉल के अंदर अम्लीय जो गुण है, ठीक है, उसके अलावा अपने पास वो किस किस के साथ रासायनिक अभिक्रिया करेगा, वो कौन कौन से उत्पाद बनाएगा, ठीक है। तो अपने पास यहाँ से एग्जाम आने के जो चांसेस वो होते हैं, लेकिन इसके बाद वाली जो वीडियो से वहां से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में नहीं जा पाएंगे, ठीक है ना। कि वो अपने पास फिनॉल की अभिक्रिया आप लोग कलू HNO3 के साथ में कराएंगे तो क्या होगा, सानो HNO3 के साथ में करवाएंगे तो क्या होगा, ठीक है। Br2 के साथ में करवाएंगे तो क्या होगा, ब्रोमीन जल के साथ में करवाएंगे तो क्या होगा। तो कॉलेज स्टैंडर्ड के ऊपर ऐसे क्वेश्चन हर साल बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं अपने लिए, ठीक है। तो आप लोग इसके लिए नेक्स्ट वीडियोस के अंदर कंप्लीटली पढ़ेंगे, ठीक है। तो प्लीज आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल को मैक्सिमम शेयर करें, ठीक है ना, क्योंकि अपन लोग यहाँ पर ऑर्गेनिक का पूरा सिलेबस पढ़ रहे हैं, ओके, और इससे मैक्सिमम स्टूडेंट्स को जो है ना बेनिफिट वो होना चाहिए, ठीक है। तो आप लोग इस चैनल को मैक्सिमम शेयर करें, ठीक है, और कमेंट्स करना नहीं भूलें। आप लोगों की जो भी है ना बोला कि आप लोगों को कौन सा टॉपिक यदि नहीं समझ में आया या फिर नेक्स्ट कौन कौन सा वीडियो आप लोगों के लिए बनाना है, तो आप लोग प्लीज कमेंट बॉक्स के अंदर मुझे जरूर कहें, ठीक है, ओके। और चैनल को मैक्सिमम शेयर करना नहीं भूलें, ठीक है। ऑल द बेस्ट, नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलते हैं अपन, ओके गाइस।